नमस्कार किसान भाइयों, आप देख सकते हैं महिंद्रा का 575 DI ST प्लस है, जो कि ये लेटेस्ट मॉडल है महिंद्रा का। ये गाड़ी 4 सिलेंडर 47 HP की ट्रैक्टर है। इसमें आपको पावर स्टीयरिंग भी मिल जाएगा और इस मॉडल में 475 275 भी अवेलेबल मिल जाएगा। अधिक जानकारी के लिए नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। और एक आप लोगों के लिए खास ऑफ़र है, आप इस गाड़ी को सिर्फ 50,000 के डाउन पेमेंट में ले सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।